वेलकम बैक। मछली को हमने क्यूब में काट लिया। मैंने यहाँ पे जो मछली इस्तेमाल की है इसको यहाँ पे सुआ कहते हैं, अंग्रेजी में इसको बैक्टी फिश कहते हैं। आप कोई सी मछली जो आपको बासानी दस्तियाब हो, बोनलेस होना इसके लिए ज़रूरी है, इसके अंदर कोई कांटे वगैरह ना हो, लेकिन अगर कांटे भी हों तब भी आप इस तरीके से उसको बना के, फिर जो आमतौर पे कांटे वाली मछली लोग खाते हैं तो उनको आदत होती है कि किस तरीके से खाई जा सकती है, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। क्यूब में काट लें, क्यूब में नहीं काटना चाहते एज इट इज़ मैरिनेशन वही रखें। साबुत मछली भी आप पका सकते हैं। फिश शाशलिक को सोच के मैं इसी वजह से बार बार आपको ये सारी चीज़ें जब भी मैं रेसिपीज़ बताता हूँ मैरिनेशन ध्यान में रखेंगे किस तरीके से इसमें मसाला लगाया गया था। आप साबुत मछली या इवन जिस तरीके से आपको लोकली दस्तयाब मछली हो, आप जिस तरीके से पकाते हैं सिर्फ मसाला ही रखें, जरूरी नहीं कि इसको सीखों में पिरोना है। और इसके साथ चंद सब्जियों का इस्तेमाल कर लें, जिस तरह हम टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च कर रहे हैं। सब्जी इसके साथ बनेगी बहुत ही मजे की, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, एक्सेप्शनल। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी मछली बचा के यहाँ पे मैं इसको पका रहा हूँ थोड़ा सा ऑयल में, तकरीबन को 2-3 टेबल स्पून ऑयल, और कोई चीज़ भी नहीं लगाई, यानी इसमें नमक भी मैंने नहीं डाला है। और ये मैं आप खुद खाऊंगा, ये मेरी फेवरेट मछली है और इस तरीके से मैं इसको पकाता हूँ। बहुत सारे लोग कहेंगे इसमें तो हमक आती है, स्मेल होती है, अदरक लहसुन कहाँ गया, नींबू कहाँ गया। कोई चीज़ इसमें नहीं ऐड होगी, नमक भी नहीं ऐड किया है। आखिर में थोड़ा सा मैं इसके ऊपर चाट मसाला स्प्रिंकल करके, कुछ दिनों पहले भी खाई थी, आज भी खाऊंगा। बहुत ही अच्छी मछली है। सिर्फ और सिर्फ मैं आपको इसी से बता रहा हूँ कि ये परसेप्शन की जी मछली में स्मेल होती है, नहीं खाई जाती, इन चीज़ों को थोड़ा सा ज़रा चेंज करें। एक और बड़ी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आज के दिन के हवाले से, आज हमारी एयरवाइज रॉक के हवाले से बहुत ही बड़ा दिन है और बड़ी खुशी की बात है कि आज के दिन हमें पिछले साल एक अवार्ड मिला था शेफ़ एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान कैप की तरफ से, जो कि वर्ल्ड शेफ़ एसोसिएशन के साथ एफिलिएटेड है और इसका इंटरनेशनल शेफ़ डे है आज। तो सब शेफ़ हजरात को पूरी दुनिया के जहाँ भी हैं मेरी तरफ से बहुत बहुत ये दिन मुबारक हो। और हमें हमारे चैनल के लिए बहुत ही फ़ख्र की बात है कि हमारे चैनल में जो एक शेफ़ है हमारे अफजल निज़ामी साहब, उनको इस दफ़ा इस साल का बेस्ट शेफ़ का अवार्ड दिया गया है। उसके साथ साथ हमारे चैनल को बेस्ट कुकिंग चैनल का अवार्ड मिला है इस साल का। तो बहुत बहुत मुबारक हो एयरवाइज रॉक को। और मेरे ख्याल में सबसे बड़ी बात इस सारी की सारी, और अफजल निज़ामी साहब को ख़ास तौर पे कि इनको सेलेक्ट किया गया है इस अवार्ड के लिए, इस खुशी के मौके पे मेरे ख्याल में सबसे बड़ी बात मेरे ख्याल में ये है कि सारे के सारे पूरे चैनल की एफर्ट, हम आम तौर पे हम आपके सामने होते हैं, टीवी पे शो कर रहे होते हैं, शायद आपको ये लगता है कि ये सारा का सारा क्रेडिट शेफ़ को जाता है। मेरे ख्याल में से इसके पीछे जितने लोग काम कर रहे हैं, सम टाइम हम जैसे नालायक लोगों को भी स्टार बना दिया जाता है। उनके पीछे जिन लोगों की काविश होती है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि दिखते नहीं है, जिसमें कैमरामैन हैं, लाइट्स हैं का डिपार्टमेंट है, ईजी का डिपार्टमेंट है, डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर्स, हमारे वाइस प्रेसिडेंट, सब का सब पूरा स्टाफ, ये प्रोडक्ट डेवलपमेंट का स्टाफ, जितना स्टाफ है, इनकी बहुत बड़ी सपोर्ट होती है। हम जो आपके सामने एक मैं खड़ा होकर शो कर रहा होता हूँ, समटाइम्स ये हमारे पीछे जो टीम होती है, अगर वो टीम इतनी एफिशिएंट इफेक्टिव ना होती तो शायद आज हमारा चैनल इस जगह पे नहीं खड़ा होता। और बड़ी फ़ख्र की बात है कि हमने अपने कंपेटिटिव चैनल को नो टाइम में, मतलब जितना टाइम हमारे चैनल को बने हुए हो गया है, उस टाइम में हमने जो शिकस्त फाश दी है, मेरे ख्याल में वो सबसे बड़ी चीज़ है। और कंपटीशन है, जाहिर बात है, मैं सबको कहता हूँ कि कंपटीशन में अच्छी बात है कि और ज़्यादा बेहतर काम हो, कंपैटर चैनल और ज़्यादा बेहतर प्रोग्राम्स आपके लिए लेके आए ताकि आपका भला हो, हमारे चैनल और ज़्यादा बेहतर काम करे। तो मेरे ख्याल में हमारे चैनल के हवाले से बहुत खुशी की बात है कि ये 2 अवार्ड्स जो इस साल दिए जा रहे हैं वो दोनों हमारे चैनल की तरफ आए। एक बेस्ट शेफ़ ऑफ द ईयर का अवार्ड वो अफजल निज़ामी साहब की हिस्से में आया, और बेस्ट कुकिंग चैनल का अवार्ड एयरवाइज रॉक के हिस्से में आया। तो बहुत बहुत आप हमारी पूरी टीम को मुबारक हो और बहुत खुशी का मौका है। इसको इंशाल्लाह अगले वीक में आप देखेंगे बड़े ज़बरदस्त तरीके से हम सेलिब्रेट भी करेंगे। यहाँ पे आ जाते हैं मैरिनेशन की तरफ। और मैरिनेशन में 2 चीज़ें मैं आपको बता दूं, जो चीज़ें हम इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं, ये इसमें आप थोड़ी बहुत चेंजेस कर सकते हैं, सम टाइम होता है। और एक चीज़ मेरे ख्याल में रह गई, यहाँ एक मैं मंगवा लेता हूँ, अजवाइन। मेरे ख्याल में मैं इसमें लिखना भूल गया हूँ। अजवाइन का फ्लेवर बहुत अच्छा होता है, तो व्हाट विल डू, ये जस्ट 1 टीस्पून अजवाइन भी इसमें शामिल कर लेंगे, लेकिन ये आपकी मर्जी है। 2 टेबलस्पून इसमें मैं लाल मिर्ची पाउडर शामिल कर रहा हूँ। 1 किलो मछली में 2 टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर। इसके स्पाइस लेवल को आप एडजस्ट कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप इतना स्पाइसी करें, थोड़ी सी ज़रा ज़्यादा स्पाइसी मछली होगी
लिहाजा इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। हाफ टी स्पून, आधा टी स्पून में इसमें हल्दी पाउडर शामिल कर रहा हूँ। 1 टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। हमारे साथ एक कॉलर है, पहले उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। ओ, कॉल ड्रॉप हो गई, सो सॉरी। अच्छा जी, 2 टेबलस्पून मैंने लाल मिर्ची पाउडर, 2 टेबलस्पून तलहार मिर्च का पेस्ट। ये बासानी आपको, जिसको देगी मिर्च कहते हैं, कश्मीरी मिर्च भी कहते हैं, बड़े साइज की लंबी मछली मिर्चें होती है। इसको आप नॉर्मली पानी में बॉईल कर लें 2-3 कप में, तकरीबन अगर 6, 7, 8 मिर्चें बॉईल करने के बाद 8-10 मिनट 15 मिनट तक पकाएं ताकि थोड़ी सी नरम हो जाए। इसके बाद आपने इसको पेस्ट बना के फ्रीज भी कर सकते हैं। हमेशा के लिए फ्रीज नहीं कर सकते, कोशिश करें जो भी चीज़ आप फ्रीज करें इसको महीने, 1.5-2 महीने के लिए मैक्सिमम टारगेट रख के फ्रीज करें। और फिर जब भी खाना आप बना रहे हैं, कोई सा खाना, ये जरूरी नहीं कि हम फिश में इस्तेमाल करें। आप नॉर्मल घर में करीज बनाते हैं, 1-8 टेबल स्पून शामिल करने से आप देखेंगे करी का कलर बहुत बेहतर हो जाएगा, खुशबू, जायका तीनों। और सबसे खास बात इसमें मिर्च की है, इसमें तीखापन बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल स्पाइसी चिली नहीं है, लिहाजा इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। 2 टेबल स्पून मैंने इसमें तलार मिर्च का पेस्ट, 2 टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 टीस्पून नमक और 3 टेबल स्पून इसमें नींबू का रस और साथ ही साथ 1 टेबल स्पून सफेद जीरा। इसको हम हल्का सा यहाँ पे रोस्ट कर लेंगे। और 1 टीस्पून अजवाइन। अजवाइन की मिकदार थोड़ी सी ज़रा कम रखें, उसकी वजह ये कि खुशबू जायका इसका बड़ा अच्छा होता है, लेकिन अगर एक हद से ज़्यादा इसकी मिकदार हम इस्तेमाल कर लेंगे तो चांसेस ये कि इसमें थोड़ा सा ज़रा कड़वापन आ जाता है। और जो भी अब मसाला, इसको मैं रोस्ट इस तरह से करता हूँ कि कच्चा मसाला यानी अजवाइन और सफ़ेद जीरा आप इस्तेमाल करें और उसके बाद रोस्ट किया हुआ इस्तेमाल करें तो आपको डिफरेंस पता लग जाएगा कितना ज़्यादा फ़र्क है। हल्का सा रोस्ट करना, और इतना ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। बहुत सारे लोग समझते हैं यार ये काम लंबा हो गया। मेरे घर में मेरे ख्याल में ज़मानों से सफ़ेद जीरा, धनिया, कोई भी गरम मसाला अब पिसा हुआ नहीं आता और सारा का सारा साबुत रहता है। डेली बेसिस पे जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है वो निकाली, हल्की सी भुनी, पीस ली और इस्तेमाल कर ली। इसको हल्का सा रोस्ट करने के बाद, अच्छा रोस्टिंग का मतलब भी पकाना नहीं है, एकदम जब इसको आप रोस्ट कर रहे होंगे तो एक हल्की सी आपको मज़े की खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। दैट्स इट, ये वो स्टेज आ गई जिसमें आपने चूल्हा इसका बंद कर देना है और हल्का सा इसको मैं कूट लूँगा ताकि इसका फ्लेवर थोड़ा सा ज़रा खुल जाए। और उसके बाद इसको हम फिश में शामिल करके फिश को मैरिनेट कर देंगे और इसको छोड़ देंगे करीबन कोई आधा-पौना घंटा के लिए। मछली की मैरिनेशन टाइम आमतौर पे चिकन और फिश से, चिकन और बीफ से, मटन से काफ़ी कम होता है, लिहाजा थोड़ी देर के लिए भी अगर आप इसको मैरिनेट कर लें इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा इसमें आ जाता है। इसको मैरिनेट करने के बाद थोड़ी देर के लिए रख देंगे और इसमें हम क्यूब में कटी हुई सब्जियों का इस्तेमाल कर रहे हैं और 3 कॉमन सब्जियाँ जिसमें शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज, ये इस वजह से शामिल कर रहा हूँ कि ये आमतौर पे हर जगह दस्तयाब होती हैं। आपको कोई सी इसमें सब्जी दस्तयाब ना हो, फॉर एग्जांपल शिमला मिर्च इतनी ज़्यादा कॉमन नहीं है तो उसकी जगह आप कोई सी दूसरी सब्जी शामिल कर सकते हैं या इवन सिर्फ और सिर्फ टमाटर और प्याज शामिल कर सकते हैं, लेकिन सब्जियों का इस्तेमाल ज़रूर करें। इसमें ब्रेक का टाइम आ रहा है, ब्रेक पे जा रहे हैं, वापस आते हैं। फिश मैरिनेट हो चुकी है, इसके बाद चावल यहाँ पे बॉयल हो रहे हैं, इसका थोड़ा ज़रा टाइम लगेगा, इसको यहीं पे छोड़ देते हैं पकने और जैसे ये तैयार हो जाता है इसको उतारेंगे। ब्रेक से वापस आते हैं, फिर आप इसकी कटिंग भी आपको बताते हैं राइस के लिए। बी राइट बैक। वेजिटेबल ब्राउन राइस। अच्छा, ब्राउन राइस 2 कप, नमक 1 खाने का चमचा, लहसुन 1 खाने का चमचा, हरी प्याज 2 अदद, स्वीट कॉर्न आधा कप, प्याज 1 दरमियानी, गाजर 2 अदद, शिमला मिर्च 1 कप, तेल 6 खाने के चमचे। फिश शाशलिक। अच्छा, मछली बोनलेस 1 किलो, शिमला मिर्च 3 अदद, प्याज 1 बड़ी, टमाटर 3 अदद, तेल 5 खाने के चमचे, नमक 1 चाय का चमचा, नींबू का रस 3 खाने के चमचे, चिली पाउडर 2 खाने के चमचे, हल्दी आधा चाय का चमचा, जीरा 1 खाने का चमचा, तिलहार मिर्च का पेस्ट 2 खाने के चमचे, लहसुन 1 खाने का चमचा, अदरक 1 खाने का चमचा।